टॉप 5 इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। नंबर 1, दुनिया में सबसे ज्यादा मांसाहार भोजन अमेरिका के लोग करते हैं। अमेरिका में औसतन व्यक्ति एक साल में लगभग 120 किलोग्राम मांस खाता है। नंबर 2, चातक एक ऐसा पक्षी है जिसको प्यास लगती है तो वह तड़पता रहता है पर पानी नहीं पीता क्योंकि वह सिर्फ बारिश का ही पानी पीता है। नंबर 3, क्या आपको पता है कैरी मिनाटी ही इकलौते ऐसे यूट्यूबर हैं जो हॉलीवुड एक्टर टॉम क्रूज से मिल चुके हैं। नंबर 4, आसमान में एरोप्लेन के पीछे बनने वाली इस लाइन को कॉन्ट्राइल्स कहते हैं। ये तब बनती है जब एरोप्लेन 40,000 फीट ऊंचा उड़ रहा होता है। नंबर 5, विराट कोहली पहले ऐसे भारतीय हैं जिन्होंने 200 मिलियन फॉलोअर्स इंस्टाग्राम में पूरे किए। क्या आपको इन फैक्ट्स के बारे में पता था? कमेंट में जरूर बताइए।